الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين صدق الله العلي العظيم جس دور پہ نازا تھی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے جس دور پہ نازا تھی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے اوروں کو جگانا یاد رہا خود ہوش میں آنا بھول گئے منہ دیکھ لیا آئینے میں پردہ نہ دیکھا سینے میں منہ دیکھ لیا آئینے میں پردہ نہ دیکھا سینے میں جی ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے اذان تو اب بھی ہوتی ہے مسجد کی فضا میں اے لوگو اذان تو اب بھی ہوتی ہے مسجد کی فضا میں اے لوگو جس ضرب سے دل ہل جاتے تھے وہ ضرب لگانا بھول گئے محترم حضرات اور سامعین دی احتشام ہر مقدر ہر وائز خطبہ مسنونہ کے بعد کسی نہ کسی آیت کریمہ یا حدیث پاک کو اپنا عنوان سخن بنایا کرتا ہے اسی قانون اور ضابطے کے تحت میں نے بھی آپ کے سامنے قرآن کریم کی ایک آیت مقدسہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا جس کا آسان سا ترجمہ یہ ہے کہ کچھ لوگ کھیل کی چیزیں خریدتے ہیں کہ اللہ کی راہ سے بہکا دے بے سمجھے اور اسے ہنسی بنا لے ان کے لیے ذلت کا عذاب ہے برادران اسلام قرآن نے واضح لفظوں میں فرمایا قرآن نے صاف صاف کہہ دیا ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو کھیل کی چیزیں خریدتے ہیں کہ اللہ کی راہ سے بہکا دے آج ہم اپنے معاشرے کا جائزہ لیں آج ہم اپنے سماج کے حالات کو دیکھیں آج ہم اپنے گرد و پیش کا جائزہ لیں آج ہم اپنی سوسائٹی کا جائزہ لیں آج ہم اپنی تہذیب کا جائزہ لیں آج ہم اپنے گھروں کے ماحول کو دیکھیں تو اندازہ ہوگا کہ ہم کتنے گناہوں کے دلدل میں پھنستے جا رہے ہیں آج ہر گھر میں کھیل کی چیزیں خرید کر لا رہے ہیں ہزاروں روپیہ خرچ کر کے ٹی وی کی شکل میں خرید کر لا رہے ہیں ہزاروں روپیہ خرچ کر کے وی سی آر کی شکل میں خرید کر لا رہے ہیں آج ہمارے پاس نماز پڑھنے کے لیے وقت نہیں لیکن ٹی وی دیکھنے کے لیے وقت ہے آج ہمارے پاس مسجد میں جانے کے لیے وقت نہیں لیکن ٹی وی دیکھنے کے لیے وقت ہے آج ہمارے پاس نیک کام کرنے کے لیے وقت نہیں لیکن وی سی آر دیکھنے کے لیے وقت ہے آج ہمارے پاس حدیث پاک پڑھنے کے لیے وقت نہیں لیکن گھنٹوں موبائل پر بات کرنے کے لیے وقت ہے آج ہمارے پاس تبلیغ کے لیے وقت نہیں لیکن دنیاوی لہو و لعب کے لیے دن لہو میں کھونا تجھے شب صبح تک سونا تجھے دن لہو میں کھونا تجھے شب صبح تک سونا تجھے شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں مسلمان بھائیوں اور امت مسلمہ کے غیور فرزندوں آج پوری دنیا میں مغربی تہذیب اور تمدن پھیل رہا ہے انگریزی تہذیب اپنا دامن پھیلا رہی ہے انگریزی تعلیم عام ہو گئی ہے دینی تعلیم سے لوگ دور ہوتے جا رہے ہیں اپنے بچوں کو دنیاوی تعلیم دینا باعث فخر سمجھتے ہیں اپنے بچوں کو انگلش میڈیم سے پڑھانا اپنا وقار سمجھتے ہیں آج سماج کے لوگ دینی تعلیم سے دور ہو رہے ہیں دینی تعلیم کو دقیانوسی تصور کرتے ہیں اپنے بچوں کو دینی تعلیم دلانے کی کوشش نہیں کرتے لیکن انگریزی تعلیم دلانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگاتے ہیں انگریزی تعلیم دلانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتے ہیں انگریزی تعلیم دلانے کے لیے مائیں اپنے بچوں کو لے کر اسکول کے سامنے گھنٹوں کھڑی رہتی ہے
लिए, अंग्रेजी तालीम दिलाने के लिए माए अपने बच्चों को हर रोज अपने बच्चों को दुल्हन की तरह सजा कर स्कूल पहुंचाती है और बच्चों को लेने के लिए स्कूल पहुंच जाती है। बिरादराने मिल्लत इस्लामिया, दीनी तालीम के लिए कोई तस्को एहतिशाम नहीं, कोई शानो शौकत नहीं, दीनी तालीम के लिए कोई फिक्र नहीं, दीनी तालीम के लिए कोई कोशिश नहीं। किसी तरह अपने बच्चों को कुरान शरीफ का नाजरा पढ़ा देना ही आला दीनी तालीम तस्वुर करते हैं। जब हमारा माहौल ये होगा, जब हमारा किरदार ये होगा, जब हमको दीनी तालीम नहीं होगी तो हमारे समाज से बुराइयां कैसे दूर हो सकती है, हमारे समाज की इस्लाह कैसे हो सकती है। जब हमको दीनी तालीम नहीं होगी तो हम हलाल और हराम कैसे पहचान सकते हैं। यही वजह है कि हमारा माशरा रोज बरोज गुनाहों के दलदल में फंसता जा रहा है। वो इल्म नहीं जहर है अहरार के हक में, वो इल्म नहीं जहर है अहरार के हक में, जिस इल्म का हासिल है जहां में दो कफ जो। उम्मते मुस्लिमा के धड़कते दिलों, आज हमारे नौजवान इस्लामी माहौल से कोसों दूर है, इस्लामी माहौल को अपनाने से गुरेज करते हैं, इस्लामी बदाकत अपनाने से दूर भागते हैं, इस्लामी माहौल में रहना पसंद नहीं करते। आज हमारे नौजवान ऐसे लिबास पहनते हैं जो इस्लामी लिबास नहीं होता, ऐसे लिबास पहनते हैं जिससे इस्लाम के सबूत नजर नहीं आते, जिससे इब्ने फिरंगी नजर आते हैं, ऐसे लिबास पहनते हैं जिससे बिल्कुल अंग्रेज नजर आते हैं। आज हमारे नौजवान ऐसे लिबास के आदि हो गए हैं जो लिबास मर्द और जन के दरमियान मुश्तरक होकर रह गया है। आज हमारे नौजवान ऐसे लिबास पहनना फख्र तसव्वुर करते हैं, आज हमारे नौजवान ऐसा लिबास पहनना तरक्की समझते हैं जिसको यहूदी और नसारा का लिबास कहा जा सकता है। मुसलमान भाइयों, आज हमारे नौजवान औलियानियत और फहाशियत की तरफ कदम बढ़ा रहे हैं, आज हमारे नौजवान गैर महरम औरत से मेल जोल लगना मायूब नहीं समझते, शियार इस्लाम को अपनाना अपनी तौहीन समझते हैं, शियार इस्लाम को अपनाना अपनी तौहीन समझते हैं। रोजाना सुबह उठकर सुन्नत रसूल की मुखालफत करते हुए दाढ़ी को साफ कर देते हैं, अपने चेहरे पर उस तरह फेर कर दाढ़ी को साफ कर देते हैं, साथ साथ मूंछ को भी रुखसत कर देते हैं, फिर शक्ल ऐसी हो जाती है कि पहचानना मुश्किल हो जाता है कि किसी औरत का चेहरा है ये मर्द का, किसी मुस्लिम का चेहरा है ये मुश्किल का। लेकिन हमारे मुसलमान नौजवानों को जरा भी एहसास नहीं है, जरा भी खुदा का खौफ नहीं है, जरा भी नबी का पास नहीं है कि दाढ़ी मुड़ाकर हराम कारी का मुर्तकिब होते हैं। दाढ़ी मुड़ाना बिल्तिफाक हराम है, हराम है। दाढ़ी मुड़ाना सख्त गुनाह है, दाढ़ी मुड़ाना अल्लाह और उसके रसूल को नाराज करना है, अपने चेहरे से सुन्नत रसूल को मिटाना है, दाढ़ी मुड़ाना ज़ेरते मर्दानगी के खिलाफ है। लेकिन हमारे मुसलमान नौजवानों को जरा भी एहसास नहीं है, जरा भी खुदा का खौफ नहीं है, जरा भी नबी का पास नहीं है कि मरने के बाद अल्लाह उसके रसूल को क्या जवाब देंगे। डॉक्टर इकबाल ने सच कहा था, कल्ब में सोच नहीं रूह में एहसास नहीं, कल्ब में सोच नहीं रूह में एहसास नहीं, पैगाम मुहम्मदी का तुम्हें पास नहीं। मुसलमान भाइयों, आज जरूरत है मुआशरे की इस्लाह की, हमारे मुआशरे से खुराफात को दूर करना बहुत जरूरी है। हमारे हालात का जायजा लेते हैं तो हमें पता चलता है कि हमारे मुआशरे में कुछ ऐसे भिखारी मौजूद हैं जो तालीम याफ्ता है, कुछ भिखारी ऐसे मौजूद हैं जो ग्रेजुएट है, कुछ भिखारी ऐसे नजर आएंगे जो आलीशान मकान में रहते हैं, कुछ भिखारी ऐसे हैं जो डॉक्टर हैं, कुछ भिखारी ऐसे मौजूद हैं जो वकील हैं, कुछ भिखारी ऐसे हैं जो बैंकों में काम करते हैं। आपके दिल में ख्याल आ रहा होगा कि मेरे बोलने का मतलब क्या है, तो सुनो, मैं वाज़ह लफ्ज़ों में बता देना चाहता हूँ। हमारे समाज का वो तालीम याफ्ता नौजवान जो अपने होने वाले ससुर के सामने जहेज के लिए अपने दामन को फैला दे
नेता है, वो भिखारी है, हमारे समाज का वो डॉक्टर जो शादी की पहली शर्त जहेज रखता है, वो भिखारी है, हमारे समाज का वो बिजनेसमैन और ताजिर जो बगैर जहेज के शादी पर राजी नहीं होता, वो भिखारी है, स्कूल और कॉलेज में पढ़ाने वाला उस्ताद अगर जहेज का मुतालबा करता है वो भिखारी है, समाज का हर वो नौजवान जो जहेज की मांग करे वो भिखारी है, समाज के नौजवानों अगर तुम्हें दौलत चाहिए तो दस्ते मेहनत से हासिल करो, अगर तुम्हें आशा आराम चाहिए तो शब रोज मेहनत करो, अगर तुम्हें रुपये और पैसे चाहिए तो मेहनत मजदूरी से हासिल करो, दूसरे की दौलत पर ना करो, वरना तुम में और भिखारियों में कोई फर्क ना होगा, वरना तुम में और भिखारियों में कोई इम्तियाज ना होगा। बिरादराने मिल्लत इस्लामिया, अपने समाज से ऐसे भिखारियों को भगाना बहुत जरूरी है, अपने समाज से ऐसे भिखारियों का सफाया करना बहुत जरूरी है, वरना गरीब की लड़कियां कुंवारी रह जाएगी और ये जहेज के भिखारी ऐसे शिकार की तलाश में सरगर्दा रहेंगे। जहेज के फितने तब जाएंगे एक दिन, जहेज के फितने तब जाएंगे एक दिन, या रब किसी गरीब की बेटी जवान ना हो, दुआ करे कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे माशरे को सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए और साथ साथ हमारे नौजवानों को भी सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।